अस्सलाम वालेकुम गाइज, एक एक गोट फार्म में आप सभी का स्वागत है। ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि हमारे पास के बर्बरों के और नस्ल की बकरियों के क्वालिटी बताने वाले हैं आपको। जैसे कि ये देख सकते हैं आप, बर्बरे नस्ल का बकरा है। इसकी देख सकते हैं आप क्वालिटी। देखो ये देख, माशाल्लाह ये तो होता है। ये देखो सबसे छोटा बकरा है गाइस, अभी अनत है। ये गाइस ये सबसे बड़ा है, ये भी अनंत है। देखो ये भी, देखो ये देख सकते हो गाइस, ये भी बकरा सब अनंत है भाई। अभी साल की भी नहीं हुए गाइस। देखो हमारे पास का ब्रीडर सिरोही का ब्रीडर देख सकते हैं आप, दो दांत पे का है। इसकी क्वालिटी, इसके अंग देखो गाइस, दांत बताओ। दो दांत पे का बकरा है गाइस, देख सकते हैं। 1.5 से 2 साल का बकरा है। ये सिरोही नस्ल की बकरी है हमारे पास की। इसकी भी क्वालिटी देख सकते हैं। इन्हें अभी ही बच्चे दी, 15 दिन हो रहे हैं। उसके बच्चे की भी क्वालिटी देख सकते हैं। माशाल्लाह झालर, ये नोज, हाथ। अब इसे चुन्नी वगैरह खाना चालू करो अपनी गाइस। ये हमारे पास के बर्बरियों की फीमेल पाटा, ये देख, इसकी भी क्वालिटी देख सकते हैं। इसकी भी देख सकते क्वालिटी। ये बिट्टल गाइस हमारे पास की, इसके भी कान, नोज, आंख वगैरह। कान देखो कितने लंबे। देखो ये भी गाइस, ये भी बिट्टल की पाट। इसके कान देखो कितने लंबे गाइस। इसकी नोज, ये भी पार्ट गाइस। पूरा फॉर्म विजिट करा था आपको, एक इसमें दिख रहा नहीं होगा, एकदम एकदम बताता आपको। ये 15 दिन का जो बच्चा है गाइस, देख सकते हैं आप इसकी क्वालिटी। अस्सलाम वालेकुम। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अस्सलाम वालेकुम गाइस।